मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। और फ्रेंड्स, आज है दिन शुक्रवार। अभी बज रहे हैं सुबह के करीबन 7:30। मैं सो के जाग गई हूँ, बाबू अभी सो रही है। और फ्रेंड्स, मेरा गला है जो गले की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। मुझे खांसी है बहुत ज़्यादा, दवाई का कोई असर नहीं हो रहा है मुझ पे भी, और बाबू को भी इतनी आराम नहीं, उसको भी खांसी हो रही है। और गले में बहुत ही मतलब यहाँ से है ना, ऐसा छिल सा गया है पूरा, खांस खांस के बहुत प्रॉब्लम हो रही है। तो मैं सोच रही हूँ, देखती हूँ आज शायद दवाई चेंज करने के लिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे भाभी जी आ गई। गुड मॉर्निंग भाभी जी। गुड मॉर्निंग। सुबह सुबह की चाय लेकर आई है भाभी जी मेरे लिए। आइए फ्रेंड्स, आप भी गर्मा गर्म चाय पी लीजिए। देखिए कब भरा हुआ है, बिल्कुल मस्त गरम गरम धुआं उठ रहा है चाय में से। पी रही हूँ अपनी सुबह की पहली पहली चाय। तो फ्रेंड्स, यही है अभी तक का अपडेट। और फ्रेंड्स, सर्दी तो बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी है, बढ़ती जा रही है। वैसे आज मुझे थोड़ा सा है ना, मतलब थोड़ा सा इस साइड है ना, थोड़ा हेडेक भी हो रहा है, ऐसा फील हो रहा है। अभी देखती हूँ, चाय नाश्ता कुछ खा पी के दवाई लूँगी। लेकिन गले में कर रहे हैं। ओले, गुड मॉर्निंग मेरा बच्चा, गुड मॉर्निंग। हाँ, इधर आओ इधर आओ। ये देखो, ये भी सो के जग गई है, बाबू भी। बेटू गुड मॉर्निंग। अरे मेरा चांद, अरे मेरा चांद, गुड मॉर्निंग अलोई। तो फ्रेंड्स, सर्दी तो बहुत अच्छी खासी पड़ने लगी है, बहुत ठंड पड़ रही है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए चाय पीने के बाद में क्या हुआ है। यहाँ पे बुआ, भतीजे और बाबू सब जग गए हैं और वापस रजाई के अंदर घुस गए हैं। देखिए रजाई खड़ी है और इसमें हम सभी लोग आ गए हैं, बच्चा पार्टी एंड मैं। तो आप कुछ कहना चाहते हो क्या? अरे वाह, गुड मॉर्निंग कर लो। गुड मॉर्निंग। और अभी ये नाटक कर रहा है, स्कूल जाने के लिए बोला। मैं स्कूल नहीं जाऊंगा, इसका रोज का ही नाटक रहता है, लेकिन बाद में मान जाता है। स्कूल डेली जाता है, ये ऐसी बात नहीं है। डेली जाता हूँ स्कूल स्कूल डेली आता हूँ। स्कूल का टाइम हो गया क्या आपके स्कूल का? ये बहन भाई मस्ती कर रहे हैं। और फ्रेंड, उसके बाद मैंने कोई ब्लॉगिंग नहीं करी एक्चुअली। आज थोड़ी तबीयत भी खराब थी, तो दवाई लेकर सो गई थी मैं। और थोड़ा हमारे पड़ोस में एक उद्घाटन था, एक फंक्शन था, तो मैं वहाँ पे खाना खाने भी गए थे, तो इसलिए मुझे थोड़ा वहाँ पे मैं शूट नहीं कर पाई, इसलिए मैंने बात नहीं कर पाई आपसे। मैं अभी शाम के बजने वाले करीबन 5, 5:30 बज चुके हैं और अब मैं आपसे बात कर रही हूँ। शाम की चाय मैंने पी ली है। और फ्रेंड्स, अभी जैसे शादियों का सीज़न है, तो अभी भी हमें इस टाइम पे भी एक खाना खाने जाना है कहीं और भी, शादी में भी। तो मतलब जब से मैं आई तब से शादी का और खाना तो खूब मिल ही रहा है खाने को, और साथ ही साथ एंजॉय भी हो रहा है, मतलब थोड़ा आउटिंग भी हो रही है। और उधर पीछे मेरे बैठे हुए हैं, ये बैठी है प्रिया, शाम का इंतजार कर रही है। चाय एक तो पी चुकी, ये भी चाय की चुस्की ली है बहुत ज़्यादा। और ये समर सो के जगह है बाबू, और ये भाभी जी बैठे हुए हैं। और ये देखिए गुन्नू, गुन्नू आ रही है। हाय हाय, बच्चे हैं सब अपने अपने खेल रहे हैं। और यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, घर में अभी मम्मी पापा नहीं, तो घर थोड़ा सुना सुना लग रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, आ जाएंगे वो लोग भी, 2-4 दिन के बाद आने ही वाले हैं। और बाहर का देखिए, शाम हो चुकी है, दिन छिप गया है, कुछ ऐसा व्यू आ रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे घर का व्यू है पीछे। हाँ, ये देखो बाबू, बेटू कहाँ आ रहे हो, कहाँ आ रहे हो? अरे मम्मा को छोड़ते नहीं होने वाला। ये आ चुके हैं और ये धुआं करके हम सबको परेशान कर रहे हैं। और फ्रेंड्स, मच्छर इतने ज्यादा हो रखे हैं कॉलोनी। प्रिया, दिया बत्ती करो तो चलो। और ये देखो धुआं बहुत ज्यादा कर रखा है फ्रेंड्स, तो मैं आपसे मिलती हूँ थोड़ी बात, धुआं छट करती हूँ आराम से। और अभी जो है मैं बाहर बैठी हूँ थोड़ी देर के लिए। हमारा जैसे कि आपको पता है, टेम्परेरी चूल्हा एक बना रखा है। कैसा हुआ आज का? अच्छा, कुछ खाना पीना खाया आपने? नहीं खाया अभी तो। हाँ, लड्डू कितने खाया आपने? अभी दूध पीऊंगा, खाना खाऊंगा। आप उधर खाना खाने गए, लड्डू कितने खाया आपने? भाभी तो तैयार ही। भाभी दूसरी साड़ी चेंज करोगे क्या? दूसरी साड़ी चेंज तैयार होंगे। ओहो, ये तैयार हुई औरत अभी और तैयार होगी। देखिए इसको फ्रेंड्स, ये बोल रही है अभी मैं तैयार होंगी दूसरी साड़ी पहन के। सक्सेस हो चुका है, आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया आंच लगी है इसमें, कितनी बढ़िया। जिम जाने की तैयारी हो रही, कोई बड़ा टाइमिंग बताओ।
ये सब देखिए पेटू राम खड़े हुए हैं पेट खाली कर करके। प्रिया तू जाएगी क्या? नहीं अब है? जाऊंगी जाएगी क्या पेट खाली करने? 1 घंटे पहले। अच्छा ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग गपशप मार रहे थे और मेरा मन कर रहा था चाय पीने का, क्योंकि गले में प्रॉब्लम है। तो गर्मा गर्म भाई ने चाय बनाई थी हम सब के लिए, सेवा दी थी अपनी। तो बढ़िया अदरक वाली चाय बनाई थी उसने। और उसके बाद हम सभी ने बैठ के आराम से चाय के मजे लिए गर्मा गर्म। थोड़ा गला भी खुल गया था मेरा। और उसके बाद हम लोग मतलब शादी में जाने के लिए तैयार हो रखे थे। और यहाँ पे मैं मतलब चेंज वेंज करके ड्रेसअप होकर के मैं थोड़ा बाल बनाने की कोशिश कर रही थी। मुझे समझ में नहीं आ रही थी कैसी हेयर स्टाइल बनाऊँ, क्योंकि बाल है ना अभी सर्दियों में इतने रफ़ हो रखे हैं कि कुछ पूछो मत। मतलब मैनेज ही नहीं होते हैं ढंग से ना। तो मेरे को समझ में नहीं आता कि मैं पोनी बनाऊँ कि थोड़ा आधे बालों में क्लच लगाऊँ या खुले ही रखूँ। तो मैंने कुछ इस तरह से हेयर स्टाइलिंग की थी और बाद में फिर मैंने क्लच लगा लिया था। और कुछ इस तरह का मेरा आउटफिट है शादी में जाने के लिए। उधर पीछे भाभी बाबू को तैयार कर रही थी, ये भी रेडी हो चुका है जाने के लिए। इसमें तो मक्खी है, कैसे खाऊं भूखी सो जाती हूँ। उनका खाने पीना और बाकी लोग भी तैयार होने में लग रहे हैं। चलो चलिए देखते हैं कौन कौन तैयार हुआ है, कौन कौन रह गया है तैयार होने में। हम लोग रेडी हैं, अभी कुछ देर में निकलेंगे खाने के लिए। तो वहाँ पे चल के मैं आपको दिखाऊंगी वहाँ का व्यू कैसा है। तो फ्रेंड्स हम सभी लोग तैयार हो चुके हैं शादी में जाने के लिए। देखिए मैं तैयार हूँ, बाबू भी रेडी है, प्रिया रेडी, प्रिया भी रेडी है, और इधर समर्थ भी रेडी है, उधर नीरज और सीमा भी रेडी हैं। अभी आ रहे हैं, गेट वेट बंद कर रहे हैं वो लोग। आगे कैसा टेंट है, कैसी क्या डेकोरेशन कर रखी है। देखिए यहाँ से एंट्रेंस है, टेंट दिख रहा है ना आपको यहाँ से। और ये इधर काफ़ी सारी भीड़ दिख रही है। और यहाँ से एंट्रेंस है वेन्यू का। और सामने स्टेज है, अभी दूल्हा दुल्हन आए नहीं है स्टेज पर, खाली दिख रही है बस। अभी तो गेस्ट लोग आ रहे हैं, शायद डिनर। फ्रेंड्स हम लोग खाना वाना खा के आ गए हैं शादी वाले घर से। और आकर के अभी तो कुछ देर हुई है, हमने चेंज कर लिया। मैं मेरे नाइट सूट में आ गई हूँ। इधर भाभी जी वगैरह भी चेंज करके बैठे हैं और बाबू और प्रिया सब ने चेंज कर लिया। इसको देखो, इसको कितनी गर्मी लग रही है। देवू फ्रेंड्स को कुछ कहना है क्या आपको? हाँ। क्या? हेलो फ्रेंड्स। गुड नाइट कर दो फ्रेंड्स को। गुड नाइट। तो फ्रेंड्स अभी जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे पीछे देखिए पूरा टेंट हाउस बना हुआ रजा। फ्रेंड्स बाबू और मैं अब सोने की तैयारी कर रहे हैं। बाबू से गुड नाइट, गुड नाइट, गुड नाइट बेटू, से गुड नाइट। तो बस अभी में आज बस खाना ही था, दिन में दोपहर में और अभी भी खाना ही है। तो पेट खूब पूरा फुल हो रखा है, बस अब पानी पी के और पूरा तन रहा है पेट। बस अब सोने की तैयारी में है हम सभी लोग, अब सोएंगे। और और ये प्रिया कुछ कह रहे हो क्या? नहीं कुछ कह तो रहे हो। और बस अब मैं आपसे मिलती हूँ कल एक और नए व्लॉग वीडियो के साथ में। कल देखती हूँ, शायद कुछ काम है, कल पैकिंग भी करनी है, परसों मुझे निकलना है ससुराल के लिए। तो कल का दिन भी पूरा बिजी रहने वाला है। तो बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए मेरा ब्लॉग। अगर आपको मेरे ब्लॉग और मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कमेंट में अगर कोई सुझाव है तो आप कमेंट में भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। सॉरी इसको तो ये देखो शैतान मेरे वो देखो, ये हमारी टोली है फ्रेंड्स। तो बस अब यही है, कल मिलती हूँ मैं आपसे नए व्लॉग के साथ में। तब तक अपना ध्यान रखें, अपने फैमिली का ध्यान रखें। गुड नाइट, बाय बाय, टेक केयर, से गुड नाइट। तुम इसको कुछ बोलो।